بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. خیال ہوا کہ اس کتاب کے آخر کا کچھ حصہ سناؤں. ابھی ذہن میں جو بات آتی ہے تو میں کہا کہ سنا دوں, انشاءاللہ مفید ہوگا. کل جو کتاب سنائے گی الحمدللہ اس کا بہت اثر رہا, اللہ تعالیٰ قبول فرمائے اور ان اکابر کی تعلیمات پر عمل کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. لکھ رہے ہیں, بس اعمال کی خوبی اس سے ہے کہ اللہ کی طرف کی سمجھو, یعنی جو اعمال تم سے ہو رہے ہیں در حقیقت اللہ نے تم کو توفیق دیا ہے کہ تم نے کیا. جب ذہن میں یہ بات رہے گی تو عجب نہیں ہوگا, بندار نہیں ہوگا. بندے کا سب سے بلند عمل یہ ہے کہ جو کچھ کرے اس کو اللہ کی طرف سے سمجھو. اللہ نے توفیق دیا کہ ہم نے ایک مرتبہ اللہ کہنے کو اللہ ہی کا کرم سمجھا, بنا پر جن لوگوں کو بھی توفیق ذکر اللہ کی ہو رہی ہے, یہ اطاعت اللہ کی ہو رہی ہے, اس کو سب اللہ کا عطیہ ان کی نعمت سمجھا. اسی کو کہہ رہے ہیں لا تشریح کی ضرورت نہیں, بہت عمدہ مضمون ہے الحمدللہ. ابھی نکل آئے تو سنا رہا ہوں, بس اعمال کی خوبی اس سے ہے کہ اس کو اللہ کی طرف سے سمجھو, اور وہی ہے اللہ کے ساتھ جو اللہ کی طرف سے سمجھے, اللہ کے ساتھ ہوا ہے. کہتے ہیں اور وہی ہے کہ اللہ کے ساتھ غیرہ حاصل ہو, اسی پہ اکتفا کرے, اس پر بھروسہ ہو, اسی سے حاجت پیش کرے اور اسی کے روبرو ہمیشہ رہے. یہ ہے کمال, یہ ہے نسبت احسان. نسبت احسان کا تعلق ہم لوگوں نے سمجھ لیا کسی نماز سے ہے, ان تعبد اللہ کا کا طرح. یہ ہے لکھا, جب کتاب الاذکار پڑھا رہے تھے حضرت سنگھ کو تو اس میں لکھا کہ تلاوت میں یہ استحضار کرو کہ اللہ اس کو دیکھ رہا ہے اللہ. تو فرمایا دیکھو جی, اب دیکھو حضرت کی بات پر, یا ہم لوگ سمجھتے تھے کہ احسان کا تعلق صرف نماز سے ہی تو تلاوت سے بھی ہے, یعنی تلاوت میں بھی سمجھو کہ اللہ کو ہم تعبد اللہ کرنے کا طرح, ہم تلاوت کریں اللہ دیکھ رہا ہے سن رہا ہے, یہ تو احسان ہے. تو واقعی ہم لوگ ذہن میں ہم تعبد اللہ کرنے کا طرح یہی کہ نماز کے ساتھ یہ خاص ہے, لیکن نہیں تلاوت بڑے تعجب سے کہا پڑھاتے وقت, یہ دیکھو تلاوت سے بھی ہے, دیکھ رہا ہوں میرا مضمون, بہت دنوں کی بات ہے. حضرت مولا عبداللہ صاحب نے لکھا ہے, ڈاکٹر عبداللہ صاحب نے, کہ احسان کا تعلق ہر عمل سے ہے. کہا اگر تم باہر سے آئے, تمہارا نواسا ہے یا تمہارا پوتا ہے, اس کو تم نے اٹھا لیا, گود میں لے لیا اور اس کو چوما, کہتا ہے لکھا ہوا ہے اس استحضار کے ساتھ کہ اللہ نے فرمایا کہ بچوں کے ساتھ ہم کا معاملہ کرو, یہی احسان ہے. نہیں احسان کا تعلق صرف نماز سے نہیں, صرف تلاوت سے نہیں, بلکہ ہر عمل کے ساتھ ہے کہ اللہ نے یہ فرمایا ہے. ہمارے حضرت بیان کیا تھا, فرماتے تھے دیکھو سب لوگ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کو چاہتے ہیں, لیکن وہ سب زیارت کیا منامی زیارت ہے, کہا وہ اپنے بس میں نہیں ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت تمہیں چاہا تو زیارت ہو جائے نوم میں خواب میں, ایک زیارت عمومی ہے. ہر سنت کے وقت یہ خیال رکھو, ہر عمل کے وقت یہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم سنت ہے, یہ زیارت روحانی ہے. ماشاء اللہ انہوں نے احسان کے متعلق کہا ڈاکٹر بری صاحب نے,
हमारे हजरत ने ज़ियारत रसूल के मुतल्लिक फरमाया बहुत, तो वो ज़ियारत जो मनामी है ख्वाब में वो आपके बस में नहीं है, लेकिन ये हर वक्त अल्लाह ने फरमाया कि हर वक्त ये तस्वूर करो कि हमको तो इस तरह लेटना चाहिए, इस तरह बैठना चाहिए, इस तरह खाना चाहिए, इस तरह पीना चाहिए। ये ज़ियारत रूहानी है और हकीकी ज़ियारत यही है। दीन आसान है और सबसे मुश्किल निस्बत एहसानी को समझते हैं, उसको इन बुजुर्गों ने आसान कर दिया। अल्लाह ताला तौफीक दे। दीन बहुत अच्छा लिख भी रहे हैं। आमाल की खूबी इससे है, आमाल की खूबी इससे है कि अल्लाह की तरफ से समझो। आमाल के अंदर खूबी कि अल्लाह ने दिया है तो उसकी बरकत अब आ जाएगी। और वही है अल्लाह के साथ, और वही है कि अल्लाह के साथ गना हासिल हो। अल्लाह जिसे उसी पर इक्तफा करो, उसी पर भरोसा करो, ये बहुत बड़ी है। इसी से हाजत पेश करे, गना उसी से तलब करो, वो गनी है तो गना भी उन्हीं से तलब करो, उस पर भरोसा हो, उसी से हाजत पेश करे, उसी के रूबरू हमेशा रहे। अल्लाह देख रहा है। ये सब सबरे उसी के हैं कि अल्लाह की तरफ से सब, अल्लाह की तरफ की समझ हो, समझ होगी थी सब आसार। और वरा को अपने नफ्स में और साफ से ज्यादा ढूंढा कर कि वरा हो पास आई, और मखलूक से तुम्हारा रखने से पाक हो, ये तरीका, कोई मुश्किल नहीं होता। अल्लाह ताला तौफीक दे, कुछ मुश्किल नहीं। और वरा को अपने नफ्स में और अवसाफ से ज्यादा ढूंढा कर, और अवसाफ से अल्लाह रजमा, और मखलूक से तमा रखने से पाक रहो, क्योंकि तामे अगर क्योंकि तामे मखलूक अगर तामे मखलूक लेने वाला है अगर सात दरियाओं से पाक होना चाहे तो कोई चीज उसको पाक नहीं कर सकती बजू उसके कि उनसे मायूस हो और उससे अपनी हिम्मत बढ़ने को। तमा जब आ गया अल्लाह को तो इतनी गंदगी है कि सात समुद्र धोगे जा पाक नहीं होगा। वाकई बहुत मशहूर है, बहुत सुनाते थे हजरत कि दिल्ली में एक नाला था कोई, तो उस पर कोई पगड़ी से रख देते हैं तो उसके पार शाह अब्दुल रहीम साहब तशरीफ ले जा रहे थे और उससे पार होना चाहते थे उस नाले से, उधर से कुत्ता आ गया, वो खड़ा होते थे, दो नहीं जा सकते थे, एक जैसे कुत्ता जाता या शेख जाते। शेख रुके कि ये तो कुत्ता है, अगर ये नाले के अंदर गिर भी जाएगा तो क्या इसका होता है, मैं अगर नाले में गिरा तो नापाक हो जाऊंगा, धोना पड़ेगा, गुस्ल करना पड़ेगा, बस वो तो फरिश्ते अल्लाह की तरफ से तर। कहा सुन अब्दुल रहीम, मैं अगर गिरूंगा तो आपकी पाक जल्दी, लेकिन तुम अगर तकबुर में मुबतला हुए तो सात समुंदर धोगे तभी पाक नहीं होगे। मुझसे अगर तुमने बेहतर समझा अपने को तो सा तरीके अहम चीजों में से है कि तुम घर से निकलो तो किसी को अपने से कमतर न समझना, मगर सबसे कमतर लिखा किताबों में है, कोई मखलूक तुमसे कमतर नहीं, तुम कमतर हो, जितना ये इश्तेहजार होगा उतनी तरक्की होगी। आज बाकी मैं मुस्तसा नहीं करता, लेकिन बहुत क्यों तो जगह जगह है, कोई झुकला नहीं किया किसी बात में, हर जगह हम लोग दलील है, ये अपने नफ्स के द्वारा से अलील है, तुमको कौन पूछता, अल्लाह के हमें वही पूछा जाएगा जो अपने को नेस्त करके जाएगा, नेस्ती बबूली गड़बड़ नेस्ती, आईना हस्ती चबाशत नेस्ती, आईना हस्ती चबाशत नेस्ती, नेस्ती बबूली गड़बड़ बुनियाद है तसव्वुफ की, ये शेर आईना हस्ती चबाशत नेस्ती, नेस्ती बबूली गड़बड़ नेस्ती, अगर बेवकूफ नहीं हो
अल्लाह के सामने तुम्हारी क्या हकीकत है। एक मामूली आदमी भी कोई तवाज़ो बात मुकाबले में नहीं कहता, सब बात करी तुम क्या हो। और उसको बहुत समझते हैं कि ये खुदी है और ये कुछ नहीं है। खुदा के साथ खुदी मत जाओ, खुदा और खुदी जमा नहीं हो सकती, खुदा और हवा जमा नहीं हो सकता। हवा बहरा अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक दे। उसी के सामने हमेशा रहे और ये सब सबरे उसी के हैं कि अल्लाह की तरफ किस सब्जे जो कुछ है और वरा को अपने नफ्स में और सबसा से ज्यादा ढूंढा करो, वरा है कि नहीं, और मखरूज से तुम्हारा रखने से पाक रहो, क्योंकि तामे मखरूज अगर सात दरियाओं से ऐसी बनेगा, सात दरियाओं से पाक होना चाहे तो कोई चीज उसको पाक नहीं कर सकती, बजू से कि उनसे मायूस हो और उनसे अपनी हिम्मत बुलंद रखे। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला ने बसरा में तशरीफ लाए और जामा मस्जिद में आकर वाइजों को देखा कि आवाज कर रहा है, सबको उठा दिया हजरत अली रज़ियल्लाहु यहां तक हसन बस उठा दिया, तुम आवाज कह रहे हो तो आल भी हो कि नहीं, ये उठा लिया, उठो उठो, अब किसी को उठा के देखिए क्या होगा। हजरत अली खलीफतुल मुस्लिमीन थे, बातिन की तारीफ लिखा हुआ है कि जितने खुलफा हुए हैं जो उन्होंने जो बैत ली है सिर्फ बैत सल्तनत नहीं ली है बल्कि बैत तरीकत भी ली है। अबू बकर सिद्दीक ने जो बैत किया है तमाम सहाबा थे तो सिर्फ बैत सल्तनत नहीं मतलब बैत तरीकत भी ली है, उनसे भी सिलसिला चला है, अय्याशी फहाशी के लिए नहीं लिया था, आराम करने के लिए तरीकत। अबू बकर सिद्दीक ने बाकायदा तलकीन की है जिक्रुल्लाह की, कलमे तैयबा की तलकीन किया है। शाह वलीउल्लाह साहब लिखे हैं कि तसव्वुफ सूफिया के सरदार अबू बकर सिद्दीक है, उन्होंने बुनियाद रखी है तरीकत की। अबू बकर सिद्दीक तभी तो सिलसिला नक्शबंदिया बहुत कहते हैं हम लोग बहुत आला अरफा अबू बकर सिद्दीक से, हालांकि जितने सिलसिले सब उन तक पहुंचते हैं। हजरत अली है हम लोगों के उन्होंने उस्मान से जो बैत किया बैत तरीकत ही किया है, उन्होंने हजरत अब सिद्दीक से किया तो बैत तरीकत, तो हम लोग तरीकत में नहीं दाखिल हो गए, हम लोग अली ही तक रहेंगे, हम लोग भी दाखिल है तरीकत जो चीज थी वो सब नक्शबंदी भी है और क्या, गलत सब तर्जमानी करते रहती अन के चल गैर मुहक्किक लोग, तब हम सब अबू बकर सिद्दीक तक पहुंच गए। भाई जब बैत तरीकत है तो अली ने भी जो बैत किया हजरत उस्मान से उस्मान ने उनसे हजरत तो सिलसिला हो गया कि नहीं हो गया, उठा दिया यहां तक कि हसन बसरी के पास तशरीफ लाए और फरमाए कि ऐ नौजवान मैं तुझसे एक बात पूछना चाहता हूं, अगर जवाब दे दे तो तुझे रहने दूंगा उन्हें निकाल दूंगा, बस बात नहीं करने दूंगा। हजरत अली ने कहा ऐ जवान सईद ताइफा है वो हजरत हसन बसरी मामूली आदमी थोड़े ना, लेकिन उस वक्त अगर जवाब दे दिया तो तुझे रह दूंगा नहीं तो तुझे भी उठा दूंगा जैसा कि तुमको औरों को उठा दिया है। हजरत अली ने उन पर कुछ आसार रुष्ट देखे थे, देख लिया था चेहरे से कि बड़ा आदमी होने वाला है हसन बसरी। हजरत हसन ने आज किया पूछिए, वो भी मुतमईन हो गए कहीं पूछिए क्या जो आपका जी चाहे, ये भी कह दिया जो जी चाहे पूछिए। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला फरमाया कि बतलाओ इस दीन की जड़ क्या है, इस दीन की जड़ क्या है, कहा वरा, दीन की जड़ वरा पारसाई। फरमाया दीन की खराबी क्या चीज है सबसे, कहा तमा लालच, मखलूस है लालच सबसे बुरी चीज, अल्लाह से अपने दिल को लगा लेना उन्हीं से उम्मीद रखना ये सबसे बेहतर चीज है, और मखलूक से तुम्हारा रखना सबसे बुरी चीज है।
लोग जानते भी नहीं, समझते भी नहीं, सुने भी नहीं। ये किताबें हमारे थानवी के तर्जुमा है। ये तो फरमाया तू बैठा रह, जा कुछ ही बैठो, आवाज करो, पास हो गए। तू जैसा शख्स लोगों को वास कर सकता है। बोले वास के लिए शाहवलीला साहब ने लिखा है कि वास के लिए भी दयानत और सकाफत की जरूरत है। वास के लिए भी लिखा, तफीमात में लिखा है, वास के लिए सिर्फ शेखुखत के लिए नहीं, बल्कि वास कहने के लिए भी, क्योंकि वास है खुदा और बंदों के दरमियान वास्ता, इस वक्त वो है अल्लाह की दीन की वो तर्जुमानी कर रहा है, उसको भी समझ के तर्जुमानी करना चाहिए। ये कुर्सी भी वास की कुर्सी भी ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्सी है। हम आप जो भी बैठते हैं वरासतन व नियाबतन बैठते हैं, सालतन नहीं बैठते। हर की बजाय नशस वो मर्दमा बवे मुतवजह शुदन उरा हुआ बात करके अंबिया अलैहि सलात व सलाम करदन। जो शख्स किसी मनसब पर बैठा तो मनसब उसका दरअसल नहीं है, वह रसूल का मकसद है। तो जो शख्स कुर्सी बैठा लोग उसकी तरह मुतवजह हुए तो उसको वही करना चाहिए जो अंबिया ने किया है। उसको तर्जमानी गैरों की नहीं करनी है, अंबिया की करनी है, क्योंकि कुर्सी उनकी है। मैंने अपने शेख अबुल अब्बास रहमतुल्लाह से सुना है, फरमाते थे कि मैं अवाले जमाने में हुदूद इस्कंदरिया में था, मुल्कन किसी सरासा के पास जाकर कोई चीज आधे दिरहम को खरीदी, वहां जाकर के आधे दिरहम में कोई चीज खरीदी। फिर मैंने दीन की सलामती इस के कहते हैं खरीदी। फिर मैंने अपने दिल में कहा शायद ये सर मुझसे दाम न ले, दिल में आ गई बात कि मुझको देखो करके कि गुदरी उदरी पहने हैं शायद तुझे हम कर दे कुछ। बहुत देखा बारे में। फिर मैंने अपने दिल में कहा कि शायद ये सर मुझसे दाम न ले। उसी वक्त एक हातिम ने आवाज दी कि दीन की सलामत इसमें है कि मखलूक से तमन्ना रखो। होता है खैर कि सर हमसे आप कपड़ा खरीदे गए ये गए, बहुत देर में कितना आ जाता कि शादी नरम कर दे कुछ सस्ता कर दे, होता कि नहीं। एक ख्याल है कि शायद कि ये कुछ हमारे साथ नरमी करे और कुछ माफ कर दे, होगा वही। एक आदमी कोई और चीज खरीदी तो कहा भाई कुछ माफ कर दो, आवाज आई कि इसने अपने दीन को बर्बाद कर दिया। इसने यानी अपने बुजुर्गी और जो सूरत है उसके नाम पर गोया कि ये कम कराना चाहता है, तो गोया कि उसके एवज में इसको लेना चाहता है। ये देखिए ये है। बहुत हमारे बुजुर्गों के माँ थानवी के माँ बेगनी साहब को मिलता है। अवाले जमाने में दिल में शायद ये सर मुझसे दाम न ले। उसी वक्त हातिम ने आवाज दी कि दीन की सलामती इसी में है कि मखलूक से तमन्ना न रखी जाए। आवाज बुलंद वैद से आवाज आई और मैंने उनसे सुना कि तमा वाला कभी सैर नहीं होता। तमा के हरफों को देखो सब खाली है, तो खाली मीम खाली आए। सो ए मुरीद तुझको लाजिम है कि मखलूक से अपनी हिम्मत को बुलंद रखो। ये अखिली है मजमून सब। सो ए मुरीद, बहुत बड़े आदमी हैं लिख रहे हैं शेख इब्न अताश कंदरी, इन्हीं की किताब बात तर्जमा है जो शेख वहदी साहब को वहां सुनाई जाती थी। सो ए मुरीद तुझको लाजिम है कि मखलूक से अपनी हिम्मत को बुलंद रख और मुकदमे रिज में उनके सामने दरखास्त मत पेश कर, क्योंकि वो तेरे वजूद से पहले किस्मत में लिखा जा चुका है।
प्लीज, और तेरे जहूर से पहले साबित हो चुका है, अब क्या कर रहे हो। और एक बुजुर्ग का मकूला सुन कि एक मर्द आदमी जो चीज तेरी दाढ़ों के चबाने के लिए मुकद्दर हो चुकी है वो दाढ़ें जरूर तुमको चबाएंगी, यानी जिस जन्ना है वो मुंह में आएगा, वही उसको कोई छीन नहीं सकता। सो कम बख्ती हमारे उसको इज्जत से खा, वो तो आएगी, रोजी आएगी, तुमको चबाना है, पेड़ में डाना है, तो उसको इज्जत से ले जाओ, उसको इज्जत से खा, जिल्लत से मत खा। जानना चाहिए कि जो अल्लाह का पहचाने, जो अल्लाह को पहचानेगा, अल्लाह हम लोगों को सब दौलत नसीब अल एहसान अंताब अल्लाह। जानना चाहिए कि जो अल्लाह को पहचानेगा उसकी जमानत और कफारत पर वसूख रखेगा, और जब तक कि अल्लाह के पास की चीज पर उससे ज्यादा भरोसा न हो जितना अपने पास की चीज पर होता है, और ताला की जिम्मेदारी पर उससे ज्यादा वसूख न हो जितना मखलूक की जिम्मेदारी पर होता है, उस वक्त बंदे की समझ कामी नहीं होती। अल्लाह पर ज्यादा वसूख या अपने ऊपर वसूख, उस वक्त बंदे की समझ कामिल नहीं होती, और जाहिल होने के लिए यही बहुत है ये हालत न हो, अल्लाह पर भरोसा न होना ये जाहिल होने की अलामत है। किसी शख्स ने एक आदमी का जो कि आरिफ था देखा, और किसी शख्स ने एक आदमी को जो कि आरिफ था देखा कि हर वक्त जामा मस्जिद में रहता है, बाहर नहीं जाता। ये किस्सा हमने हजरत से भेजा माशाला था, लेकिन दूसरे अंदाज था, लेकिन अब यही सब हजरत हाली से सुने रहे होंगे तो बयान करते रहते थे, लेकिन हजरत सामने सारी कभी किताब नहीं आई हुई, अब छपी। और किसी शख्स ने एक आदमी को जो कि आरिफ था देखा, हर वक्त जामा मस्जिद में रहता है, बाहर नहीं जाता, उस शख्स ने उस कदर उसकी पाबंदी से ताज्जुब किया, और अपने दिल में सोचा कि ये कहां से खाता है, हर वक्त जामा मस्जिद में बैठा रहता है, खाता कहां से। वो आरिफ उस शख्स के खतरे पर मुतरा हो गया कि मेरी तरफ से इसको छुपा हो रहा है। वो आरिफ उस शख्स के खतरे पर मुतला होकर एक रोज उससे पूछने लगा कि तू कहां से खाता है। उस शख्स ने कहा कि मेरा कोई दोस्त यहूदी है, उसने मुझसे दो रोटी रोजाना का वादा किया है, वो दे जाता है। उस आरिफ ने कहा, ऐ गरीब, तूने अपने लिए एक यहूदी के वादे पर वसूख किया। उन्होंने कहा, जो छुपा हुआ तो उन्होंने खुद कहा तू कहां से खाता है, ये समझ गया, उसको छुपा हुआ कि ये कहां से खाता है, जामा मस्जिद में रहता है, तो उसने पूछा, इमाम ने जो रहता था, कि तू कहां से खाता है, उसके पूछने से पहले उन्होंने पूछा तू कहां से खाता है। देखिए आप लोगों बरकत से। उस शख्स ने कहा, मेरा कोई दोस्त यहूदी है, उसने मुझसे दो रोटी रोजाना का वादा किया है, वो दे जाता है। उस आरिफ ने कहा कि अरे गरीब, तूने अपने लिए एक यहूदी के वादे पर वसूख किया, और मेरे लिए अल्लाह ताला का वसूख नहीं है। जब तुम एक यहूदी पर वसूख करते हैं कि दो रोटी आके दे जाएगा, तो मेरे मुतल्लिक तुमको क्या है, तू नहीं ख्याल करता कि अल्लाह रब्बुल इज्जत मुझको देगा, और मेरे लिए अल्लाह ताला के वादे पर वसूख नहीं किया, हालांकि उसका ऐसा सच्चा वादा है जो कभी खराब नहीं होता। अल्लाह ताला फरमाता है, वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्द इल्ला अलल्लाह रिज़्क़ुहा व यअलम मुस्तक़र्रहा व मुस्तौदअहा। वो शख्स शर्मा के चला गया। किसी और बुजुर्ग का किस्सा है कि चंद रोज किसी इमाम के पीछे नमाज, ये वाक्य सुनाते रहे। किसी और बुजुर्ग का किस्सा है कि चंद रोज किसी इमाम के पीछे नमाज पढ़ते रहे। इमाम को उनके हर वक्त मस्जिद में बैठे रहने और अजबाब के छोड़ने से ताजुब हुआ। हर यही रहता है, खादा है। पूछा कि तुम कहां से खाते हो। उन्होंने कहा, जरा ठहर जा, मैं पहले अपनी नमाजें लौटा लूं, तुम्हारे पीछे ही नमाज पढ़ी है, दोहरा लूं, तब उसका जवाब दूंगा, फिर बताऊंगा, क्योंकि मैं ऐसे शख्स के पीछे नमाज पढ़ना नहीं चाहता जो अल्लाह के वादे में शक करता है। अल्लाह का वादा है कि मैं रोजी दूंगा, तुमको अब सुबह है कि मैं कहां से कहा था, अल्लाह दे,
ये समझ गया ये लौटा दे फिर बतलाऊ पहले नमाज कदा कर लू तुम्हारे पीछे जो पढ़ा नमाज ही मेरी नहीं हुई नमाज फिर बतलाऊंगा क्योंकि मैं ऐसे शख्स के पीछे नमाज पढ़ना नहीं चाहता जो अल्लाह के बारे में शक रखता हूँ और हकायतें इस बारे में बहुत है आगे नहीं पढ़ा नमाज पढ़ करके उसके जवाब ही दे दिया कहा ऐसे पीछे नमाज पढ़ूंगा नहीं जो पढ़ी उसकी कदा की है। किसी ने हजरत अली रज़ियल्लाह ताला से पूछा अगर किसी शख्स को एक कोठरी में बंद करके ऊपर से गारा लैस कर दिया जाए तो उसका रिस्क कहाँ से आएगा रिस्क तो है अल्लाह ताला फरमाया रिस्क वहां से आएगा जहां से मौत आएगी मौत जाएगी उसे क्या समझा दिया उसका रिस्क कहां से आएगा फरमाया कि रिस्क वहां से आएगा जहां से मौत आएगी मौत जब जा सकती है तो रोगी भी जा सकती है इसके अंदर यकीन इस हुज्जत को देखा फरमा रहे हैं मुसन्निफ इस हुज्जत को देखा कैसी रोशन है और ये दलील कैसी वादे है और ये जो शेख ने कहा कि उनकी सोचो अपने दिल में ये मजमून हाजिर करो कि कोई गजा जरूर चाहिए जिससे जुस्सा ये कायम रहे और तदबीर ये है कि दिल में कहे कि फला फला तरीके से रिस्क मिलेगा फिर कहे नहीं बल्कि फला फला असबाब से मुयसर होगा और यही उधेर बुन यहाँ तक बढ़े कि नमाज में खबर ना हो कि कितनी पढ़ी ऐसे चक्कर में पड़े और तिलावत कुरान में खबर ना हो कि क्या पढ़ा बस वो था जिसमें तू लगा था मुकद्दर हो जाएगी जब इसी में फिक्र में रहे नमाज में भी तो क्या नमाज पढ़ी तुमने और उसके अनुवार से तो बेनसीब हो जाएगा नमाज के अनुवार तिलावत के अनुवार से मालूम हो जाएगा और उसके असरार उसके हकम से महरूम हो जाएगा तो जब ये ख्याल उसको घेरे तो कुदाले तवक्कुल से उसकी बुनियाद को मुनहदिम कर दो तवक्कुल की कुदाल से खत्म करो जब खत्म करोगे तब तुमको मिलेगा अब है मुझे ये सब दर्जात है एहसान के अल्लाह तो कुदाले तवक्कुल से उसकी बिना को मुनहदिम कर दो और वजूद यकीन से उसको रेजा रेजा कर दो और जान तू तुझ पर अल्लाह के मान है अल्लाह तेरी तदबीर का अंजाम तेरे होने से पहले कर चुका है और तू अगर अपने नफ्स की खैर खाई चाहता है तो उसके लिए तदबीर मत कर क्योंकि उसके लिए तेरा तदबीर करना जरूर है क्योंकि उसके लिए तदबीर करना जरूर है क्योंकि उसे तदबीर के सब तुझे तेरे ही हवाले कर दिया जाएगा तुम तदबीर के पीछे पड़ोगे तो तदबीर के हवाले परेशानी होगी बारह ये बुजुर्गों के अहवाल है देख रहा जी उन्हें देखा बुजुर्ग ऐसे बैठे हुए हैं कुछ है। अल्लाह देता है रोजी फरमाया अल्लाह ताला ने वकान हकन अलैना नसर मोमिन हम जो मुसलमान ऐसा करेगा तो हम मुसलमानों की मोमिन की मदद कराएंगे वकान हकन अलैना नसर मोमिन यानी हमारे जिम्मे है हिमायत ईमान वालों की और फरमाया बल नख्ज़ बिलहक अलबातिल वयदमऊ ज़ाहिर बल्कि हम फेंक मारते हैं हक को नाहक पर बस वो उनका भेजा निकाल देता है फिर बचाते हैं कुरान का है जब फिक्र आखिर ले आते हैं जब फिक्र दुनिया को खत्म ही कर देते हैं बहुत हजरत हमारे पूरा मुझसा है इसमें दूसरा अंदाज दूसरा है ये नहीं है लेकिन और ये जो शेख ने कहा कि बाद हुसूल के हिर्स और बुख्स से बचा सो ये दोनों आवारिस बाद हुसूल के हैं और ये दोनों जोफ यकीन और बे इत्मीनानी से पैदा होते हैं
उसमें हिर्स और बुखल वाक़ होते हैं। हक तआला ने अपने कलाम में फरमाया, मन यू का शुह नफ़्सी फौलाए को हमल मुफले हूँ, शो से कुरान कर रहा है। जो सर हिर्स से महफूज रहा ऐसे ही लोग फलाह पाने वाले हैं। मनयू का शुह नफ़्सी फौलाए को हमल मुफले हूँ, मुझा कम से कम जाने तब तो अल्लाह ही से दुआ करेगा कि अल्लाह ताला हिर्स से तमा से हमको महफूज रख। जानते ही नहीं तो न पनाह मांगेगा न दुआ करेगा। ये किताबें उभारने वाली हैं, हक पर तरीक पर चलाने वाली हैं किताबें। वो मयू का शुह नफ़्सी फौलाए को हमल, ये खुदा कह रहा है, जो शख्स हिर्स से महफूज है ऐसे ही लोग फलाह पाने वाले हैं। ये भी है इस किताब में, इसको लिया हुआ किताब में शुह को भी। वो मयू का शुह नफ़्सी यानी जो शख्स हिर्स से महफूज रहा ऐसे ही लोग फलाह पाने वाले हैं। इससे मफहूम हुआ कि साहिब शुह को फलाह नहीं, साहिब हिर्स यानी उसको नूर नहीं, और फलाह नूर को कहते हैं। अल्लाह ताला मुनाफिकीन के बारे में फरमाया, वो लोग माल पर हरीस हैं जो उन्हें ईमान नहीं लाए, बस अकारज कर दिया अल्लाह ने उनके काम सब। वही भी है ओमई यबखल फई नमा यबखल नफ्सी, यानी जो बुखल करता है वो हकीकत में अपने से बुखल करता है। महाराज इस तरीके से बहुत सी बातें लिखते ही चले जा रहे हैं। शो कर नवाफिल के बारे में सुना देता हूँ। जान तो मजमूनों खत्म हो गया, दूसरा फरमाया, जान तो अल्लाह ताला तुझ पर रहम करे, जान तो अल्लाह तुझ पर रहम करे कि हमने वाजिबात को गौर करके देखा तो मालूम हुआ कि हक सुभान व तआला ने जितनी इबादतें वाजिब की हैं उन्हीं के जिनसे कोई नफिल भी मुकर्र की है, जितना वाजिब नफिल भी की है, ताकि उस नफिल से उस कलील का तदारुक हो जाए। फर्ज नमाज है कौन अदा कर सकता है जैसा हक है, तो वाजिब दो का नफिल चार का नफिल कर दिए ताकि जो कमी रह गई उससे पूरी हो जाए। ये मशहूर चीज है, लेकिन उन्होंने बड़े अंश कहते हैं, जान अल्लाह ताला तुझ पर रहम करे कि हमने वाजिबात को गौर के देखा तो मालूम हुआ कि हक सुभान व तआला ने जितनी इबादतें वाजिब की हैं उन्हीं की जिससे कोई नफिल भी मुकर की है ताकि उस नफिल से उस कलील का तदारुक हो जाए। दो पास सुन्नत भी जो पढ़ लो, दो सुन्नत वाजिब है, दो नफिल पढ़ लो, जो कमी है इंशाल्लाह पूरी हो जाएगी। जो इरादे वाजिब में मुकल्लफ, जो इरादे वाजिब में मुकल्लफ हो, इसी तरह हदीस में आया है कि अव्वल बंदे को फर्ज नमाज को देखा जाएगा, अगर उसमें कुछ नुकसान हुआ तो नवाफिल से उसकी तकमील कर दी जाएगी। इसको खूब समझ ले फरमा रहे हैं। अब दो एक नफी की कुछ अहमियत हो जाएगी नहीं? नवाफिल से उसकी तकमील है, उसको खूब समझ ले, अल्लाह तुझ पर रहम फरमाए, और सिर्फ उसी अमल पर इक्तफा कर जो अल्लाह ने तुझ पर फर्ज किया है, न कर बल्कि तुझ में एक मुस्तैद करने वाला मोहब्बत भी होनी चाहिए जो इस अमल पर तेरे मुतवज्जा होने का बाइस हो कि अल्लाह ताला ने जो चीज तुम पर वाजिब नहीं फरमाई उसमें तुम कुछ कर लो। अल्लाह ने अपने ऊपर कर लिया, तो जो चीज अल्लाह ताला ने तुमको ज्यादा दी है तो तुम भी कुछ इबादत में ज्यादती कर लो, बहुत, और सिर्फ उसी अमल पर इक्तफा मत कर
जो अल्लाह ताला ने तुझ पर फर्ज किया है, बल्कि तुझमें एक मुस्तैद करने वाली मोहब्बत भी होनी चाहिए कि जो इस अमर पर तेरे मुतवज्जे होने का बाइस हो कि अल्लाह ताला ने जो चीज तुझ पर वाजिब नहीं फरमाई उसमें भी अल्लाह ताला से मामला तुम भी तो कुछ करो। और अगर बंदा मतलब ये मोहब्बत से होगा, अल्लाह से मोहब्बत होगी, ये नहीं कि जो तकिया होते ही पर बल्कि कुछ बढ़ा के दे, अल्लाह से मामला होना। और अगर बंदा अपने मीजान अमल में सिर्फ वाजिबात के करने और हराम के छोड़ने का सवाब देखे तो उनको इस कदर खैर और मन्नत फौत हो जाएगी जिसको कोई गिनने वाला गिन नहीं सकता, और अंदाजा करने वाला अंदाजे पर पाक है वो ज़ात जिसने अपने बंदों के लिए दरवाजा मामले का कुशादा फरमाया और असबाब वसल को बयान कर दिया कि कुछ नवाफी पढ़ो पूरा हो जाएगा। सब और जानना चाहिए कि हक़ ताला को मालूम है कि मेरे बंदों में कम हिम्मत बहुत है, और हिम्मत वाले भी कहते हैं मेरे बंदों में कम हिम्मत वाले भी हैं और हिम्मत वाले भी हैं। इसे वाजिबात को वाजिब किया और हराम को बयान किया है। जो कम हिम्मत है उन्होंने सिर्फ अदाए वाजिबात और तारक के मुहर्रमात पर बस किया और उनके दिलों में गलबे मोहब्बत और शेफरी नहीं है जो उनको बाइस हो के बेदून वाजिब किए भी कुछ मामला करें। सो उनकी मिसाल ऐसे गुलाम किसी है जिसका हाल मालिक को मालूम है कि अगर इस पर खराज मुकर्रर न करूंगा ये कुछ नहीं लाएगा, ये फर्ज किया ताकि फर्ज तो अदा करिए, ऐसा है। इसी बात से हक ताला ने औरात को मौकस फरमाया और आमाल उबूदियत को मौकर किया और तुलू और गुरूब और जवाल और साय के बराबर होने से नमाज के अवकात बतलाए और नगद और तजारत और मुआशी में जो माल बढ़ता उसमें साग गुजार मुकर किया और खेती में पैदावार उस वात हक हुई और वहां शादी इतने ही तो कर ले बहुत है, यानी ये नहीं कि सब पर कर दिया। तो मालूम है कि अल्लाह ताला ने जो हम पर आमाल मुकर्रर किए हैं हमारे सहूलत के लिए है कि इतना तो कर लेगा, और अगर इससे ज्यादा कर ले मोहम्मद जाहिर है कि हदीस में आता है कि बंदा फराज से कुर्ब हासिल करता जाता है, बहुत मशहूर हदीस है, कुर्ब फराज फिर उसका नवाफिल नवाफिल से कुर्ब हासिल करे यहां तक वो इस मकाम पर पहुंच जाता है कि मैं उसकी जबान होता हूं मेरी जबान से वो बोलता है। लेकिन नवाफिल कुर्ब फराज और कुर्ब नवाफिल जब जमा होते हैं तो ये दर्जा उसको मिलता है कुर्ब फराज। सिर्फ नवाफिल अगर कोई अदा करे फराज को कुछ नहीं मिलेगा, वो कुर्ब नवाफिल उसी सूरत बड़ी बहुत तरीन भाषा है कि 50 सफरे में एक पर है ना जो आया कुर्ब फराज कुर्ब नवाफिल बहुत बात किया है। मालूम है कि हजरत ने फरमाया कि भाई कुर्ब अगर नवाफिल तुम्हारे पास है कुर्ब फराज अगर नहीं है तो कुछ नहीं मिलेगा, और कुर्ब फराज के बाद कुर्ब नवाफिल का दर्जा उसी सूरह में है जब फराज तुम अदा करोगे। इस पर साबित किया ये कि बहुत से लोग कहते हैं हम ये पढ़ते नहीं, फराज को पढ़ना तुम्हारे जरूरी, पर अल्लाह ताला हम सब लोगों को दे रही है, अल्लाह ताला हम सब लोगों को तरीक को समझने की अखलाकियात की तरफ से भी और वज़ाइफ के तरीके से भी बाकी कैफियात के एतबार से भी अल्लाह ताला हम सब लोगों को एतदाल पर रखे और वो कल्ब दे जो अल्लाह के का पसंदीदा हो, वो कल्ब वही इसमें अल्लाह की मोहब्बत हो, अल्लाह का ताल्लुक निस्बत हो, उसकी कोशिश हम सबको बुजुर्गान दीन के लिए के यहाँ लोग जाते थे अब क्या सवाल है वो इसीलिए जाते थे तकमील ईमान तहसील जहरमा के लिखा है कि जिस तरह ईमान जरूरी है उसी तकमील ईमान भी जरूरी है। तो हजरत बहुत खुश हो गए कि बुजुर्गों के जाने की और वजह तकमील ईमान किसी ने कहा है, जितना ही हजरत साहब के जो लोग जाते थे ईमान के तकमील के लिए जाते थे, उसके इस अंदाज से तहसील जहरमा के है कि जिस तरह ईमान का हासिल करना जरूरी उसे तकमील ईमान भी जरूरी है कि अपने ईमान को कामिल करो। गाई के साहबा ईमानी में तो बड़े हुए थे, अबू का सिद्दीक हजरत उमर से बड़े हुए थे, साहबा के ईमान के बराबर कोई पहुंच नहीं सकता। मानो इसके कोई हद नहीं है, जितना भी बढ़ोगे वसा तो वहां पाओगे। बारह अल्लाह हम सबको तौफीक दे, अल्लाह जो तमा है फिर से ये गुना जो बातिन रज़ाइल हैं
अल्लाह ताला उनसे भी हम सबको निजात कुली अता फरमाए। तवक्कुल है, तस्लीम है, अल्लाह की मोहब्बत है, इन तमाम सिफात हमीदा से हमारे दिलों को मौसूफ फरमाए। और जो रजायल है, हिर्स है, तमा है, किब्र है, ये तमाम है जो कल्ब को फासिद कर देते हैं और अल्लाह से दूर कर देते हैं, अल्लाह इनसे बचाए और अच्छे आमाल की, अच्छे खसाल की, अच्छे अखलाक की तौफीक मरम्मत फरमाए। रब्बना तकब्बल मिन्ना अंता समीउल अलीम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। बहुत तवील बात।